एक तोता और उसका बच्चा दूर दूर जाकर बर्फ इकट्ठा करते और उससे एक शानदार बर्फ का घर बना लेते। घर बनते ही दोनों बाहर बैठकर ठंडी आइसक्रीम का मजा लेते और जब गर्मी बढ़ती तो घर के अंदर जाकर आराम करते। एक दिन जब तोता बाहर गया था, एक लाल तोता आया और उसने अपने फायर स्प्रे से बर्फ के घर को पिघलाना शुरू कर दिया। घर धीरे धीरे टूटने लगा। इसी बीच पास से एक बंदर आया और ये नज़ारा देखकर बहुत दुखी हो गया। उसने रोते रोते कहा, अरे हमने इतना मेहनत किया और किसी ने हमारे घर को लाइक या सब्सक्राइब तक नहीं किया। तभी तोते का बच्चा हिम्मत जुटाकर बोला, चिंता मत करो, हम फिर से नया घर बनाएंगे और इस बार कोई भी उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। और इस तरह बर्फ का घर फिर से बनने की कहानी शुरू हुई, लेकिन इस बार थोड़ी और चालाकी के साथ।